यूपी पीसीएल की जो वैकेंसी आई थी, यूपी पीसीएल की 1200 शायद 73 इसमें पोस्टें दी गई थी। 2023 की वैकेंसी थी। इसका रिजल्ट तो आ चुका है 28 जनवरी को। 28 जनवरी को इसका रिजल्ट आ चुका है। अब देरी है इसमें। केवल जो बात करते हैं, आपके मन में जो डाउट चल रहे हैं वो टाइपिंग को लेकर, टाइपिंग इसकी कहाँ होगी, और टाइपिंग की बात करते हैं। टाइपिंग इसकी मेन बात है, इसकी टाइपिंग जो है ना, टाइपिंग कब होगी और इसकी डेट क्या है टाइपिंग की। रिजल्ट तो आ चुका है, रिजल्ट में धांधली हुई है या नहीं हुई है, इस बारे में जानकारी लेंगे। इससे रिलेटेड कोई नई अपडेट होगी ना, यूपी पीसीएल से रिलेटेड कोई नई अपडेट, तो चैनल के माध्यम से आपको भेज दी जाएगी। इसलिए चैनल को मेरे भाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब बात करते हैं इसकी यूपी पीसीएल की। यूपी पीसीएल एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट इसकी सही पोस्ट है, जो ना एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट नाम से जाना जाता है। इसे कार्यकारी सहायक के रूप में इसे जाना जाता है। इसका पेपर भी कई शिफ्टों में हुआ था और नॉर्मलाइजेशन भी सभी को मिला था इसके शिफ्टों के आधार पर। अब इसका रिजल्ट भी मैंने बता दिया आपको, 28 जनवरी इसका रिजल्ट तो आ चुका है। अब इसकी देरी है टाइपिंग की। रिजल्ट में भी बात करें, रिजल्ट में भी 2 माह का समय लगा रिजल्ट आने में भी। एग्जाम होने के बाद ना 2 माह का समय लगा इसमें रिजल्ट आने के बाद। अब टाइपिंग में कितना समय लगेगा। वैसे भी यूपी की वैकेंसी में काफ़ी समय लगता है। यूपी की वैकेंसी में थोड़ा सा समय ज़्यादा लग जाता है, ये बात हम आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। थोड़ा सा समय इसमें ज़्यादा लग जाता है। अब बात करते हैं इसकी टाइपिंग की। टाइपिंग को आपको सभी जानते हैं। यूपी पीसीएल की जो टाइपिंग है, यूपी पीसीएल की टाइपिंग ये कुर्ती देव पर होती है। कुर्ती देव पर इसकी टाइपिंग होगी। यूपी पीसीएल की कुर्ती देव पर इसकी टाइपिंग होगी। जो हिंदी की टाइपिंग है, शायद पहले हिंदी की टाइपिंग आपसे ली जाएगी, वो 30 WPM की हिंदी की टाइपिंग इसमें ली जाएगी। जो इंग्लिश की टाइपिंग है ना, इंग्लिश की बात करते हैं, इसमें कुछ डाउट रहते हैं बच्चों के। इंग्लिश की टाइपिंग है, इंग्लिश की टाइपिंग आपको वो 20 नंबर की इंग्लिश की टाइपिंग होगी। वो आपके ऊपर है डिपेंड। अगर आप उसे देते हैं इंग्लिश की टाइपिंग को ना, तो वो आपके ऊपर डिपेंड है। अगर नहीं देना चाहते तो मत दीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड है। वो 20 नंबर बोनस के तौर पर है, उसके आधार पर मेरिट भी बन सकती है, और मेरिट भी बनती है उस नंबर के आधार पर। 20 नंबर मिलते हैं उसके अलग से, लेकिन वो ऐसा नोटिफिकेशन में अप्लाई नहीं है पूरी तरीके से, जो मैं आपसे बता दूँ। और इसकी बात करते हैं अब टाइपिंग की कैसे तैयारी करें। टाइपिंग की मैं बता रहा हूँ। इसमें जो कुर्ती देव है ना, अपना कुर्ती देव में जो टाइपिंग होगी, वो टाइपिंग में इसमें शॉर्ट की ज़्यादा है। शॉर्ट की का ज़्यादा यूज होता है, तो शॉर्ट की आप बहुत अच्छे से ध्यान से वो कर लेना, याद कर लेना, लिख लेना। बहुत अच्छी वैकेंसी है इस बार। ये कई बार बार नहीं आती वैकेंसी है। 2023 की अच्छी बड़ी वैकेंसी होने वाली है यूपी पीसीएल की। जूनियर असिस्टेंट बोलते हैं इसे, कंप्यूटर सहायक बोलते हैं इसे, कार्यकारी सहायक। बहुत अच्छी वैकेंसी होने वाली है यूपी की। बिजली विभाग में बहुत अच्छी इनकम वाला विभाग बोल सकते हैं इसे, बिजली विभाग है। इसकी टाइपिंग की तैयारी में लग जाइए। टाइपिंग अगर इसमें नंबर अच्छे लेना चाहते हैं ना टाइपिंग में, मैं आपसे बताऊंगा। टाइपिंग इसमें 30 की टाइपिंग है। अगर आप इसमें 30 की टाइपिंग जगह 29 WPM की टाइपिंग इसमें लगा देते हैं ना, अगर आपकी एक्यूरेसी रहती है 98 से 95% की, तो आपको नंबर इसमें बहुत ज़्यादा अच्छे मिलने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं पूरे नंबर लेना, तो एक्यूरेसी पर ध्यान दीजिए। अगर आपने 80 से 85% के बीच एक्यूरेसी मारी, अगर आपने टाइप भी अगर 30 के बजाय अगर 30 से 32 की कर दी ना, तो आपको नंबर इसमें ज़्यादा नहीं मिलने वाले हैं। अब इसकी बात करते हैं कब होगी टाइपिंग। इसकी जो टाइपिंग की डेट है वो कब आने वाली है। अभी तक टाइपिंग तो डेट नहीं आने वाली है। अभी तो फरवरी में भी कोई इसमें टाइपिंग डेट नहीं होगी। 2 महीने में रिजल्ट आया था, 2 महीने इसमें और मान सकते हैं। इसका प्रक्रिया जो है ना बहुत धीरे चलता है, बहुत डिले इसकी प्रक्रिया होती है। तो इसकी कंफर्म डेट की बात कर सकते हैं हम। फरवरी तो बिल्कुल ख़त्म। जो मार्च है ना, मार्च में आपके एडमिट कार्ड आने शुरू हो जाएंगे टाइपिंग के। आपके पास 2 माह का पूरा समय है। आप अच्छे से तैयारी कीजिए, दोनों टाइपिंग को बनाइए जो भी इसमें दिया गया है उसी के आधार पर। जो आपकी टाइपिंग है इसमें वो टाइपिंग आपकी मार्च के अंत में है। मार्च के जो है ना लास्ट में टाइपिंग आपकी टाइपिंग के एडमिट कार्ड आने आपके शुरू हो जाएंगे। इससे रिलेटेड कोई नई अपडेट होगी ना, तो इस चैनल के माध्यम से भेज दी जाएगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। यूपी पीसीएल से रिलेटेड कोई नई अपडेट होगी तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वो आपके पास भेज दी जाएगी।